हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ रचित गोयल एंड यू आर वाचिंग माय चैनल द अनफोकस्ड। सो आज एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूँ मैं, और इस वीडियो में करने वाले हैं हम अनबॉक्सिंग। अनबॉक्सिंग किस चीज़ की करने वाले हैं वो आपको पता ही है। मैंने पहले ही कम्युनिटी टैब में डाल दिया था कि मैंने कीबोर्ड और माउस ऑर्डर किया है। कीबोर्ड आ चुका है, माउस अभी तक आया नहीं, बट माउस की भी अनबॉक्सिंग तुम्हें मिल जाएगी। कीबोर्ड जो मैंने ऑर्डर किया था वो है कॉस्मिक बाइट का CBGK12, ठीक है। रेनबो नियॉन रेनबो लाइट के साथ आता है, ठीक है। उसमें मोड्स हैं इसके अंदर, और मैकेनिकल कीबोर्ड है, चीपेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड है। इससे चीपेस्ट भी एक आता है हमारा क्वांटम का, बट क्वांटम का इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, बट तब भी उस प्राइस रेंज में उसके हिसाब से वो अच्छा है, ठीक है। तो उसका भी अनबॉक्सिंग ला देंगे, बट आज हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। ये आता है ब्लू स्विचेस के साथ, एंड ये मेरे को पड़ा है कुछ 1700 रुपीज़ का, ठीक है। अभी सेल चल रही है, सेल में मतलब चीपेस्ट प्राइस था, चीपेस्ट प्राइस में मिल गया मुझे। सो चलो अनबॉक्सिंग करते हैं। एंड ये है मेरा रामपुरी चाकू। खोलते हैं, इसे खोलते हैं, बस कुछ कटना चाहे तो खोलते हैं इसको। आ गए हम। कीबोर्ड तो निकल ही जाएगा भाई, भारी है यार कीबोर्ड, लाइक बॉक्स तो तगड़ा है। ये कुछ इनवॉइस है, 1700 रुपये का मंगाया था मैंने। ये कुछ फट रखा है इनवॉइस, तो उसको रख दो साइड में। एंड ये आ गया हमारा नियॉन का कीबोर्ड, ठीक है। नियॉन मैकेनिकल ब्लू स्विच का गेमिंग कीबोर्ड CBGK12, 1700 रुपये का पड़ा है। एंड लेबलिंग हो रखी है, ठीक है। सारी लेबलिंग देख सकते हैं आप, मैं सिनेमैटिक शॉट्स में दिखा दूंगा आपको। एंड पीछे से कुछ ऐसा दिखता है ये। सो बॉक्स की कंडीशन तो बिल्कुल सही है यार, कुछ दिक्कत नहीं है बॉक्स में। ये थोड़ा बस यहाँ से दबा हुआ है, लाइक जैसे यहाँ से तुम देखोगे ना, थोड़ा सा दबा हुआ है, बट कोई नहीं, चलता है इतना। ओके गाइस, बॉक्स की लाइक पैकेजिंग तो बहुत सही है यार। देखो यहाँ पे हमें एक की निकालने, मतलब जो हमारा कीज होती है ना, उसको निकालने के लिए एक टूल होता है ये, ठीक है। की पुलर बोलते हैं इसको, वो मिला है। एक कॉस्मिक बाइट का कुछ स्विच टू कॉर्ड मोड, ओके। कुछ मैनुअल टाइप मिला है, रख देते साइड में, इसको साइड में रख देते हैं दोनों को। एंड अपनी तुम देख सकते हो गोल्ड प्लेटेड USB। एंड केबल तुम ब्रेडेड नहीं है, बट तब भी यार केबल की क्वालिटी बहुत सही है, ठीक है। एंड निकालते हैं अब कीबोर्ड को बाहर। पैकेजिंग में आई तो पैकेजिंग तो बहुत अच्छी आई है यार इसकी। ओके भाई, कीबोर्ड तो भारी है यार, कीबोर्ड भारी है। तो सब बॉक्स ऑफ साइड में रख देते हैं यार। सो इसको करते हैं पहला बूट। लाइक बूट क्या है, हम इसको देखो यार, तुम ऐसा कुछ है कीबोर्ड, ठीक है। बहुत प्रीमियम क्वालिटी का कीबोर्ड है यार, बहुत ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी है। ये प्लास्टिक है अपना, ठीक है। एंड ये शायद एल्युमिनियम टाइप कुछ है साइड में, जो भी है बहुत बहुत ही तेज़ है, ठीक है। बट बहुत सही क्वालिटी है यार इसकी। एंड इसकी क्वालिटी देख सकते हो यार तुम। चलो स्टार्ट करते हैं इसको। स्टार्ट करते हैं मतलब लगाते हैं अपने लैपटॉप।
आपने पूरी वीडियो देख चुके हो आप सिनेमैटिक शॉट्स में सब, ठीक है। मैंने की का साउंड भी दिखा दिया, की का साउंड तो बहुत सही है यार, बहुत ज़्यादा सही है। ये मैकेनिकल कीबोर्ड 1700 रुपये में ना बेस्ट है, ठीक है। अगर मैकेनिकल कीबोर्ड लेना है, चीपेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड मिल जाएगा, इससे की सस्ता कीबोर्ड तुम्हें पता ही कौन सा आता है, क्वांटम का आता है, बट ये 1700 रुपये में बेस्ट है, ये ले लो। 10 मोड्स आते हैं इसके अंदर, एंड आप बॉक्सिंग पे लाइक बॉक्स पे देख सकते हो सारी स्पेसिफिकेशन, मैं दिखा रहा हूँ अभी। एंड मेटल शीट है इसके ऊपर, लाइक प्रीमियम लगता है, बिल्कुल प्रीमियम लगता है। एंड की कैप का क्वालिटी भी बहुत सही है। एंड बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे थे कि डे लाइट में लाइक कीज़ का जो DNF ये सब लिखा होता है, ये दिखता है या नहीं दिखता है, तो ये नहीं दिखता है यार, लाइक तुम्हें नहीं दिख पाएगा क्योंकि ये बैकलाइट कीबोर्ड है। सो पीछे से लाइट आती है, सो ये ट्रांसपेरेंट होते हैं, जो लिखा हुआ होता है HIJ सब जो लेटर्स लिखे होते हैं ट्रांसपेरेंट होते हैं। सो यार तुम्हें बैकलाइट कीबोर्ड में ऐसा लाइक दिन में इतना अच्छा विजिबिलिटी नहीं मिलेगा, तुमको लाइट जला के रखना पड़ेगा, ठीक है। एंड 8GB का लाइट ब्राइटनेस कम नहीं है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है, मस्त है, मोड्स भी बहुत सही है। सो 1700 रुपये में अगर तुम्हें ये कीबोर्ड लेना है तो बढ़िया रहेगा, ठीक है। मैं सही में बहुत बेस्ट कीबोर्ड है, ठीक है, ब्लूटूथ के साथ आता है एंड आवाज़ तो खतरनाक है, और क्या ही लोगे तुम। और सारी चीज़ ना एंटी घोस्टिंग है, तो कितने भी कीज़ एक साथ दबाओ, लाइक एंटी घोस्टिंग का मतलब क्या होता है, सारी कीज़ तुम एक साथ दबा सकते हो एंड तभी वो वर्क करेंगी, ठीक है। सो गाइज इस वीडियो के लिए इतना रखते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, एंड कोई भी क्वेश्चन है ना, या मैं कुछ भूल चुका हूँ ये मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में बताने के लिए, सो वो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बोल दो, मैं आपको वहीं पे बता दूंगा। एंड जो भी कुछ भी पूछना है क्या लैपटॉप से रिलेटेड या फिर कीबोर्ड से रिलेटेड, एंड माउस का भी अनबॉक्सिंग जल्दी आने वाला है, तो जो भी पूछना है कमेंट सेक्शन में डाल दो, ठीक है, मैं जल्दी ही रिप्लाई कर दूंगा। एंड प्लीज़ लाइक करके जाना है एंड सब्सक्राइब करके जाना है यार, क्योंकि बहुत दिनों बाद मैं वीडियोस डाल रहा हूँ। सो प्लीज़ सपोर्ट करो यार, प्लीज़ सपोर्ट। सो बाय बाय एंड हैप्पी दिवाली टू ऑल, क्योंकि दिवाली आ रही है एंड पटाखे फोड़ो यार, मस्त फोड़ो, ठीक है। तो चलो बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे।